कुछ याद आ रहा है तुम्हें? हाँ, मुझे याद है। ओके, बढ़िया। तो आज मैंने तुम्हें फोन इसलिए किया है जॉन कि अभी अभी एक जबरदस्त स्टॉक मेरे पास आया है। ये जो स्टॉक है ये इतना कड़क है कि मैंने 6 महीनों में ऐसा स्टॉक नहीं देखा। 1 मिनट हो तो बताऊं इसके बारे में? 1 मिनट लगेगा मुझे? दरअसल मैं थोड़ा कंपनी का नाम है एरो टाइम इंटरनेशनल। ये एक बहुत ही जबरदस्त हाई टेक फर्म है मिड वेस्ट की, जिन्होंने एक पैटेंट अप्लाई किया है एक नए जनरेशन की रेडार टेक्नोलॉजी के लिए, जिसे फौज तो खरीदेगी बल्कि पब्लिक भी इसे हाथों हाथ खरीदेगी।